हेलो गाइस, तो आज मैं लेकर के आया हूँ एक ब्लूटूथ स्पीकर। वैसे ब्लूटूथ स्पीकर ज़्यादा लाता नहीं हूँ क्योंकि व्यूज़ ही नहीं आते वीडियोस पे। तो सोचा चलो आज एक पुराने स्पीकर का जो है रिव्यू दिए देते हैं। तो ये MG का है। सामने से जो है पूरा मेटल ग्रिल और यहाँ पे जो है रेड का जो है कॉम्बिनेशन किया गया है, और ये सराउंडिंग भी जो है वॉल्यूम की साइड में ये भी रेड है। तो रेड एंड ब्लैक की कॉम्बिनेशन थोड़ा ठीक लगता है। और ये पूरा बॉडी जो है गाइस प्लास्टिक का है, और ये सामने का ये मेटल है, और यहाँ पे देख सकते हो मार्क दिया हुआ है। और ये रबर पैडिंग ताकि ये फिसल ना जाए बचते बचते। और पीछे अगर मैं आपको दिखाऊं तो ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है, देख सकते हो बहुत ही बेसिक सा चीज़ें दिया हुआ है। तो यही है सब कुछ गाइज, बहुत कुछ बोलने के लिए है नहीं इसमें। और प्लास्टिक की जो क्वालिटी है वो भी इतना बढ़िया नहीं है। और ये इसकी बटन्स देख सकते हो, इसमें भी जो है आपको नेक्स्ट, प्रीव्यू और मोड इन सब का ही बटन देखने को मिलता है। MG का लोगो, और ये जो है अलग अलग कलर चेंज करता है, अलग अलग एंगल पे अलग अलग कलर दिखाता है। ठीक, तो गाइस अभी अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात मैं करूँ तो जिस टाइम पे ये ख़रीदा गया है, आज से कम नहीं तो 1-2 साल पहले, तो उस टाइम पे इसका बिल्ड क्वालिटी सही था प्राइस के हिसाब से। लेकिन अगर आज के टाइम के हिसाब से मैं बताऊं बिल्ड क्वालिटी, तो एवरेज बिल्ड क्वालिटी है इसका। डिज़ाइन भी जो है गाइस ठीक ठाक है। वैसे डिज़ाइन सब्जेक्टिव होता है, मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, किसी को पसंद आता है किसी को नहीं आता है। तो ये आपके ऊपर में है, डिज़ाइन कैसा लग रहा है आपको। वैसे इन लोगों ने जो है बीच में एक वॉल्यूम दे रखा है, तो थोड़ा सा अच्छा लगता है, ठीक लगता है। और अभी अगर गाइस मैं इसकी बैटरी की बात करूं तो इसके अंदर जो बैटरी लगा हुआ है वो मरा हुआ बैटरी लगा हुआ है गाइस। वैसे स्पीकर के हिसाब से जो बोर्ड लगा हुआ है उसके हिसाब से बैटरी ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन बहुत ज़्यादा हैवी हाईफाई बैटरी नहीं लगा हुआ है। 1500 या 1800 समथिंग के आसपास का जो है बैटरी mAh है, क्योंकि मैंने इसको पूरा खोल दिया था। तो ठीक है गाइस, कोई दिक्कत नहीं। अभी साउंड टेस्ट करके जो है देखते हैं साउंड क्वालिटी कैसा आता है। तो अगर मैं प्राइस की बात करूं तो जब इसको लिया गया था आज से 2-3 साल पहले, उस टाइम पे इसका प्राइस था 1200 या 1400 के आसपास। तो उस टाइम के लिए ठीक था, लेकिन आज के टाइम पे कुत्ता जा रहा है, तो आज के टाइम पे इसका प्राइस ज़्यादा है गाइस। तो गाइस करते हैं इसका पावर ऑन। तो ये है बटन, इसको दबा के रखेंगे। Welcome to MZ Music World. Bluetooth mode. तो कुछ ज़्यादा ही चिल्लाती है। ऐसे वॉल्यूम कम करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है, स्टार्टिंग का जो है वो फुल वॉल्यूम पे ही वो चिल्लाती है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारा मॉडल रखा है, क्योंकि हमारा काम ही है, करते रहते हैं गाइस। तो आया नहीं अभी तक MG।
DJ Sandeep Remix. DJ Sandeep Remix. DJ Sandeep Remix. DJ Sandeep Remix. SKDJ Sound. SK. गाइस ये था इसका साउंड क्वालिटी। तो अगर आपका रूम छोटा है तो गाइस इसका लाउडनेस इतना है कि आपकी रूम को पूरा कवर कर लेगा। इसमें दो 7+7 वाट का फुल रेंज ड्राइवर लगा हुआ है, जिस वजह से इसकी जो साउंड है, जिसका जो लाउडनेस है, आपको अच्छी खासी मिल जाती है। हाँ, लेकिन इसका जो मिड है, जो वोकल्स, वो थोड़ा सा पतला है और ट्रैवल आपको जो है क्लियर ट्रैवल मिलता है। तो बस यही था आज का वीडियो। अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं, बाय बाय।